अगर तुम ये 3 मूवीज पूरी देख लेते हो तो तुम्हारा दिमाग किसी मिलियनेयर की तरह काम करेगा। इस वीडियो को अभी सेव कर लो ताकि तुम बाद में इन्हें भूलो नहीं। नंबर 1, बॉयलर रूम। ये मूवी तुम्हें सिखाएगी कि कैसे लोग लाखों रुपए कमा रहे हैं सिर्फ कम्युनिकेशन और सेल्स स्किल इस्तेमाल करके। नंबर 2, स्टीव जॉब्स। ये मूवी तुम्हें स्टीव जॉब्स की सक्सेस का असली सीक्रेट बताएगी कि कैसे उन्होंने सिर्फ विजन से दुनिया बदल दी। नंबर 3, मनी बॉल। ये मूवी तुम्हें सही टाइम पर इन्वेस्ट करना और सिस्टम्स बनाना सिखाएगी। इन तीनों मूवीज को जरूर देखना।